ओके गाइस, तो आज हम लोग ने कंप्लीट पीसी बिल्ड किया 95,000 रुपीज का। तो सर हम लोग ने इसमें अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किया? 5600X Ryzen 5 17,000 रुपीज का, देन Asus Prime B550 Wi-Fi जिसका प्राइस 11,000 रुपीज, देन टफ डेल्टा RGB इसका प्राइस है 5600 रुपीज, देन थर्मल टेक का स्नो वाइट AIO जिसका प्राइस है 5400 रुपीज, देन Aorus की NVMe 500GB जिसका प्राइस है 7600 रुपीज, देन Deepcool 750 watt गोल्ड पावर सप्लाई जिसका प्राइस है 5200 रुपीज, Asus TUF 3060 जिसका प्राइस है 38,500, और फिर फाइनली हमारा वाइट कैबिनेट NX410 जिसका प्राइस है 5200 रुपीज। ओके सर, अभी प्राइसेस कम हो रहे हैं ग्राफिक कार्ड्स का? हाँ जी, बहुत कम हो रहा है। तो टोटल हमारे पीसी बिल्ड का क्या प्राइस जा रहा है? सर 95,000 डॉट ऑल इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। ऑल इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस। तो गाइस, अगर आपको पीसी बिल्ड करना रहेगा तो आप ADS को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।